Hi everyone, hope you're all good. In this video, you'll see how a good, nice, spicy and different biryani could be made. बहुत सिंपल रेसिपी है, बहुत मज़े की रेसिपी है, बहुत डिफरेंट रेसिपी है। इसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं जो कि नॉर्मली बिरयानी में यूज़ नहीं होते और एंड दैट मेक्स इट वेरी स्पेशल एंड डिफरेंट बिरयानी। आप वीडियो को फॉलो करें, आई एम श्योर इट्स प्रीटी इजी। इसको डाउनलोड कर लें, इसको सेव कर लें, इसको रिपीट पे चला के आप यू कैन जस्ट सी विच स्टेप्स हैव बीन टेकन। और इसमें अपने घर के मसाले यूज़ किए हमने। ग्रीन चिली हो गया, ब्लैक पेपर हो गया, हल्दी हो गई, नमक हो गया, गरम मसाला हो गया, ये तमाम चीज़ें। बोनलेस चिकन हमने यूज़ किया है विच मेक्स इट मच मोर बेटर दैन अ बोन चिकन। तो बोनलेस चिकन इज़ मच बेटर। ड्रेसिंग के लिए हमने इसमें ज़रा डिफरेंट किस्म की चीज़ें यूज़ की हैं। ऑन टॉप जो हम लेयर्स बनाते हैं उसके लिए हमने जो है बड़ी डिफरेंट चीज़ें यूज़ की हैं। इसमें कैप्सिकम है, मिंट है, धनिया है, लेमन है, फ्राइड अनियन है। ये तमाम चीज़ों की लेयर बना के हमने इसको एंड में दम लगाया है। और उसके बाद जो बिरयानी बनी है वो यकीन करें बहुत ज़्यादा अमेजिंग है, बहुत डिफरेंट है। और जिसको भी आप खिलाएंगे वो लोग आपके हाथ चूम लेंगे और आपकी इन एफर्ट्स को डेफिनेटली अप्रिशिएट करेंगे। सो डू ट्राई एट होम, इट्स वेरी ऑसम रेसिपी, डू ट्राई।